तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को बताने वाला हूँ एक बहुत ही बेहतरीन एप्लीकेशन के बारे में। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक का देखते रहिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जो नोटिफिकेशन जो बेल आइकन है इसको जरूर दबा लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुँच जाए। और अगर आपने इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो वहाँ पर फॉलो कर लीजिए और वीडियो को जो शुरू से लेकर के लास्ट तक का देखते रहिए। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर जो मैंने वॉलपेपर लगाया इसकी क्वालिटी देख लीजिए आप कितनी तगड़ी यानी कि बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी की जो इमेज है मैंने कहाँ से डाउनलोड करी है तो ये है वो एप्लीकेशन जेज। इस एप्लीकेशन का नाम है जेज, लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर के डाउनलोड कर सकते हो। तो अब यहाँ पर देख लीजिए आपको वॉलपेपर और रिंगटोन्स के लिए कहीं भी किसी भी मतलब वेबसाइट पर आपको नहीं जाना पड़ेगा, डायरेक्टली आप डेली के डेली चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अब मैंने ये जो बाइक वाला जो वॉलपेपर है मुझे ये वाला सेट करना है तो केवल मैंने उस वॉलपेपर पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर देख लीजिए सेट का ऑप्शन आ रहा है, सेट पर क्लिक कीजिए, सेट एज वॉलपेपर। आप अपने हिसाब से इसे एडजस्ट पर क्लिक करके एडजस्ट कर सकते हैं। अब देख लीजिए ये वॉलपेपर मैंने यहाँ पर लगा दिया है। डेली के डेली वॉलपेपर चेंज करते रहो, आपके फ़ोन को जो एक नया लुक मिलता रहेगा। और अब बात करते हैं रिंगटोन की, तो यहाँ पर रिंगटोन भी आप देख लीजिए, रिंगटोन्स पर जाकर के मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख लीजिए अब मेरे को यानी कि जो भी ट्रेंड में आते रहेंगे तो वो यहाँ पर आते रहेंगे रिंगटोन्स जो भी। तो यहाँ पर देख लीजिए तो अगर इस तरीके की कुछ रिंगटोन्स यहाँ पर आपको बहुत सारी मिल जाएंगी। आपको कोई सी भी पसंद आती है, जैसे कि अब मैं बेस्ट आईफोन X वाली अगर लगाना चाहूँ तो केवल मेरे को इस पर क्लिक करना और सेट पर क्लिक करके सेट रिंगटोन कर देना है। आप यहाँ पर देख लीजिए नोटिफिकेशन, अलार्म, जिस भी आप चाहे आप सेट कॉन्टैक्ट रिंगटोन पर अगर सेट करते हो, जिस भी बंदे पे आप सिलेक्ट करते हो उसके अगर कॉल आएगा तो आपको ये वाली रिंगटोन जो वो सुनाई देगी। आपको केवल सेट रिंगटोन पर क्लिक करना हो, ये रिंगटोन जो है सेट हो जाएगी ऑटोमेटिकली। तो शायद दोस्तों आपको हमारा आज के वीडियो पसंद आया। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर मत जाना।